પીએમ મોદીએ કહ્યું કે આપણા સૈનિકોએ આતંકવાદી ઠેકાણાઓનો નાશ કર્યો તે તેમની અદમ્ય હિંમત હતી તેમજ ભારતમાં બનેલા શસ્ત્રો સાધનો અને ટેકનોલોજીની શક્તિ હતી ઓપરેશન સિંધુ દરમિયાન આપણા દળોએ બતાવેલી બહાદુરી એ દરેક ભારતીયને ગર્વ કરાવ્યો છે ઓપરેશન સિંદૂર થી સમગ્ર વિશ્વમાં આતંકવાદ સામેની લડાઈમાં એક નવો આત્મવિશ્વાસ અને ઉત્સાહનો સંચાર થયો ઓપરેશન સિંદૂરે દેશના લોકો પર એટલો પ્રભાવ પાડ્યો છે કે ઘણા પરિવારોએ તેને પોતાના જીવનનો ભાગ બનાવી લીધો બિહારના કટિહાર યુપીના કુશીનગર અને અન્ય ઘણા શહેરોમાં તે સમયગાળા દરમિયાન જન્મેલા બાળકોનું નામ સિંદૂર આપવામાં આવ્યું આજ પૂરા દેશ આતંકવાદ કે ખેલાફ એકજૂટ છે आक्रोश से भरा हुआ है संकल्पबद्ध है आज हर भारतीय का यही संकल्प है हमें आतंकवाद को खत्म करना ही है साथियों ऑपरेशन सिंदूर के दौरान हमारी सेनाओं ने जो पराक्रम दिखाया है उसने हर हिंदुस्तानी का सिर ऊंचा कर दिया जिस प्रिसीजन के साथ जिस सटीकता के साथ हमारी सेनाओं ने सीमा पार के आतंकवादी ठिकानों को ध्वस्त किया वो अद्भुत है ऑपरेशन सिंदूर ने दुनिया भर में आतंक के खिलाफ लड़ाई को नया विश्वास और उत्साह दिया है साथियों ऑपरेशन सिंदूर सिर्फ एक सैन्य मिशन नहीं है यह हमारे संकल्प साहस और बदलते भारत की तस्वीर है और इस तस्वीर ने पूरे देश को देशभक्ति के भावों से भर दिया है तिरंगे में रंग दिया है आपने देखा होगा देश के कई शहरों में गांवों में छोटे छोटे कस्बों में तिरंगा यात्राएं निकाली गई हजारों लोग हाथों में तिरंगा लेकर देश की सेना उसके प्रति वंदन अभिनंदन करने निकल पड़े कितने ही शहरों में सिविल डिफेंस वॉलेंटियर बनने के लिए बड़ी संख्या में युवा एकजुट हो गए और हमने देखा चंडीगढ़ के वीडियो तो काफी वायरल हुए थे सोशल मीडिया पर कविताएं लिखी जा रही थी संकल्प गीत गाए जा रहे थे छोटे छोटे बच्चे पेंटिंग्स बना रहे थे जिनमें बड़े संदेश छुपे थे मैं अभी तीन दिन पहले बीकानेर गया था वहां बच्चों ने मुझे ऐसी ही एक पेंटिंग भेंट की थी ऑपरेशन सिंदूर ने देश के लोगों को इतना प्रभावित किया है कि कई परिवारों ने इसे अपने जीवन का हिस्सा बना लिया है